तो लो आज मैं फाइनली डंबल खरीद ही ली। बहुत सारे कमेंट्स आए कि तुम डंबल ले लो, डंबल ले लो, डंबल ले लो। तो फाइनली ये पार्सल आज डिलीवर हो ही गया। इसमें है ढेर सारे जिम इक्विपमेंट्स जिसे मैं एक एक करके अनबॉक्स करूंगी। मुझे मिले 8 राउंड शेप और 2 मुझे मिले क्रॉस। ये क्रॉस नहीं है भाई, इसे डंबल में सेट करनी है। ये जो राउंड वाली है उसमें पता नहीं राउंड वाले को क्या कहते हैं। और फिर मुझे मिले ये क्रिस वाले ग्लव्स। उसके बाद मैंने की रस्सी ट्राई जिसमें मैं रही पूरी तरह से फेल। फिर मैंने उसके बाद शायद ये देखी, ये है शायद हाथ को स्ट्रॉन्ग करने वाली। और हाँ, यदि आपको भी ये जिम इक्विपमेंट लेनी है तो कमेंट करना लिंक, मैं लिंक आपको सेंड कर दूंगी।